अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ अदरक और तुलसी की चाय की रेसिपी, जिसे आप सर्दियों में बना के पियेंगे तो आपको खांसी जुकाम में राहत मिलेगी। इस चाय को बनाने के लिए मैंने फ्राई पैन में लिया है 2.5 कप पानी, 2.5, और ये तकरीबन आधा चम्मच से थोड़ी सी कम मैंने चाय पत्ती ली है, ये हाफ़ टी स्पून है। और इसमें हम तकरीबन 4 छोटे चम्मच चीनी के ऐड करेंगे, 4 टीस्पून चीनी ऐड करेंगे, शुगर ऐड करेंगे। तो ये हम 2 कप बनाने वाले हैं। 2 कप बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तकरीबन 2.5 कप पानी लिया है, क्योंकि थोड़ा पानी इसे बॉईल करने में जल जाता है, तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा पानी लेना चाहिए। और यहाँ पे मैंने ये आधा इंच का टुकड़ा अदरक का लिया है, 4-5 पत्ते लिए हैं तुलसी के, जिसे मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। और उसके बाद इसको इस तरह से कूट लेते हैं। आप चाहें तो तुलसी की पत्तियों को डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं वॉश करने के बाद, लेकिन आप इस तरह से इसे थोड़ा सा क्रश कर लेंगे, कूट लेंगे, तो इसका फ्लेवर और अच्छा आएगा। और तुलसी के तो फ़ायदे आप सभी लोग जानते होंगे, काफ़ी मात्रा में इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। और सर्दी खांसी में अदरक और तुलसी की चाय बहुत फ़ायदा पहुंचाती है। गला थोड़ा सा ख़राब है तो आप पी सकते हैं, ये चाय बहुत ही आराम देगी आपको। और इसके तो बहुत सारे फ़ायदे हैं तुलसी के, आपके हार्ट को भी सेफ़ रखता है। अगर आप इसके पत्ते खाली पेट खा लेते हैं सुबह, तो ये आपके हार्ट की जो भी प्रॉब्लम है उनमें काफ़ी राहत देता है। ब्लड प्रेशर आपका काफ़ी कंट्रोल करता है, हाई बीपी को कंट्रोल करता है। और इसमें हम 1 कप दूध डालेंगे। अगर आप दूध कम पीते हैं, थोड़ा सा दूध आप कम इसमें ऐड कर सकते हैं। तो चाय में बॉयल आ गया है, चाय पत्ती, चीनी, अदरक और तुलसी हमने इसमें कूट के डाल दी है। सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी हैं, अच्छा सा बॉयल आ गया है। अब इसमें दूध ऐड कर देते हैं। 1 कप दूध लिया है और 2.5 कप मैंने यहाँ पे पानी लिया था, जिससे हम 2 कप चाय बनाएंगे। अब इसमें बॉयल आने देते हैं। तो इसमें बॉयल आ गया है। इस चाय को हम बहुत ज़्यादा नहीं उबालेंगे, बस इसको तकरीबन 2 से 3 मिनट के लिए बॉयल करेंगे और उसके बाद हमारी चाय बन के रेडी हो जाएगी। चाय को बहुत ज़्यादा नहीं उबालना चाहिए, चाय को सिर्फ आप 3-4 मिनट के लिए उबालें, इससे ज़्यादा नहीं उबालें। तो बस ये हमारी चाय बन के रेडी है। तो ये देखिए, जैसा कलर मुझे चाहिए वैसा कलर आ गया है इसमें। अगर आपको थोड़ा सा कड़क चाय पसंद है तो आप इसमें चाय की पत्ती की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। वैसे तो हमारी चाय बन के रेडी है, लेकिन आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर सकते हैं, 1 चुटकी नमक, जिससे हमारी चाय का टेस्ट और बढ़ जाएगा। और अगर आपका गला ख़राब है तो उसमें भी राहत मिलेगी। तो ये आपकी चाय सर्दियों के लिए बहुत ही अच्छी है। गला ख़राब है, कोल्ड है, कफ़ है, उसमें काफ़ी राहत मिलेगी इस चाय को पीने से। तो ये देखिए, हमारी चाय बिल्कुल रेडी है। मैं इसको सर्व कर लेती हूँ। तो इस चाय को आप तकरीबन 2 बार पिएं दिन में, तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा इसे पीने से। तुलसी और अदरक की चाय के बहुत फ़ायदे होते हैं। आप चाहें तो बिना दूध के इसका काढ़ा बना के भी पी सकते हैं, उससे भी काफ़ी आराम मिलता है। तो ये मैं 2 बिस्किट के साथ सर्व कर रही हूँ। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे, तो इसे लाइक और शेयर करें। मेरे चैनल पे अगर पहली बार आएँ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।